हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रुहट्टा जौनपुर। आज हम लोग होम्योपैथिक मेडिसिन के सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। एकोनाइट 30 बहुत डर लगता है भीड़ में जाने से। सूखी खांसी बार बार लगातार नॉन स्टॉप आती रहती है जब तक कि पानी में दवा डाल के न पी ले। दवा पानी में डाल के पीने से गले तक दवा पीने से कोई भी पानी हो पीने वाला, उसको पीने से खांसी कम हो जाती है। गुड़ खा के भी पानी पीने से खांसी कम हो जाती है। दवा डाल के पानी पीने से खांसी आना बंद हो जाता है। उल्टी में इपिकाक 30, बुखार खांसी सिर दर्द में चाइना RS 30, रेस्टाक्स 200। हर घंटे एक बार में एक दवा 5 बूंद 1 गिलास बॉइल्ड गुनगुना पानी में लेने से बुखार पूरी तरह से ठीक हो जाता है। खांसी बुखार उल्टी में इपिकाक 30, आर्सेनिक अल्बा 200, रेस्टाक्स 200, चाइना RS 30 लेने से एक बार में एक दवा बारी बारी से हर घंटे 5 बूंद 1 गिलास बॉइल्ड गुनगुना पानी में पीने से बुखार खांसी सर्दी जुकाम उल्टी ठीक हो जाती है। टट्टी में बार बार टट्टी में जाने के लिए, बार बार टट्टी होने के लिए एलो 200, एलास्टोनिया 30। बार बार टट्टी में जाने से टट्टी ना हो तो नक्स वोमिका 200, ब्राइनिया 200। बवासीर में एस्कुलस हिप 200, नक्स वोमिका 200, ब्राइनिया 200। बादी बवासीर में, खूनी बवासीर में हेमामिलिस्क्यू फास्फोरस 200। देने से बुखार खांसी सर्दी जुकाम उल्टी टट्टी बवासीर सब ठीक होने लगता है। दांत के दर्द में मरसाल 1000 या 10,000, बेलाडोना 200। ठंडे पानी से आराम मिले तो काफिया 200, फास्फोरस 200। गर्म पानी से आराम मिले तो कैमोमिला 200, आर्सेनिक अल्बा 200, मैग्नीशिया फॉस्फिक 6। पल्साटिला में ठंडे पानी से आराम मिलता है। दांत के दर्द में पल्साटिला 200, 1000 या 10,000 लेने से बुखार खांसी सर्दी जुकाम दांत दर्द सब ठीक होने लगता है। अक्सर रात में दर्द के साथ बुखार होने लगता है, सिर दर्द होता है, नाक में दर्द होता है, उसमें बेलाडोना 200, मरसाल 1000 या 10,000 लेने से बार बार दर्द ठीक होने लगता है। हाइपेरिकम 200, मसूड़े में सूजन की वजह से भी दर्द होता है, पानी लगता है, स्टेफिस एग्रिया 200। क्रियोजोट क्यू रुई से डुबो के जहाँ पे दर्द हो रहा है दांत में वहाँ पे लगाने से पूरी तरह से दांत दर्द ठीक होने लगता है। चेहरे पे दाने बहुत निकलते हैं, मुहासा लड़कियों में, बच्चों में 10, 11, 12, 13, 14 साल के बच्चों में, 21 से 25 साल तक के लोगों में मुहासा बार बार निकलता है। उसके लिए आदिका मान 200,
फोड़ा भी बहुत निकलता है, तो उसमें बेलाडोना और निकामॉन 200, मर्साल 1000 या 10,000, कीपर साल 30। बार बार लेने से मुआवजा ठीक होने लगता है, फोड़े फुंसी भी ठीक होने लगता है। पीठ में बड़े फोड़े के लिए कार्बो एनिमलिस 200, एंथ्रासिनम 200, बदबूदार मवाद में आर्सेनिक अल्वा 200, मर्साल 1000 या 10,000, हीपरसाल 30 लेने से, और 1 चम्मच तीसी पीस के गरम करके, और या नीम की पत्ती पीस के 1 चम्मच गरम करके पान के पत्ते पे या कागज़ के टुकड़े पे रख के लगाने से फोड़ा फुंसी सब बह जाता है, दर्द ठीक हो जाता है तुरंत, मतलब एक ही दिन में, और बहुत ज़्यादा दर्द में आराम मिल जाता है तुरंत। इस तरह से लगभग सभी रोगों में, खुजली में ग्रेफाइटिस 1000 या 10,000, आर्सेनिक अल्वा 200, पानी लगने पर छरछराता है खुजली में, आर्सेनिक अल्वा 200, मिजेरियम 200 बार बार देने से, सोराइनम 1000 या 10,000 देने से पूरी तरह से खुजली ठीक होने लगती है। उसमें तिल्ली का तेल बार बार लगाने से पूरी तरह से खुजली भी ठीक हो जाती है। तिल्ली का तेल हर जगह पूरे शरीर में, कहीं भी, कान में 2 बूंद, नाक में 2 बूंद, जीभ पे भी 2 बूंद डाल के लेने से फ़ायदा होता है। जो भी नीलामा छाला जो भी रहता है सब ठीक होने लगता है। पूरे शरीर में, हाथ पैर के जोड़ों में रोज़ तिल्ली का तेल लगाने से जो भी खुजली, रिंगवर्म कहीं भी हो, ठीक होने लगता है। जलन में भी बहुत आराम मिलता है, खुजलाने पे जलन होता है, इसमें तिल्ली का तेल बार बार लगाते रहे रुई से ज़्यादा तो 1-2 दिन में ही खुजली में 90% फ़ायदा हो जाता है। बाकी दवा खाते जाए। ग्रेफाइटिस 200, 1000 या 10,000, आर्सेनिक अल्वा 200, मिजेरियम 200 लेने से खुजली पूरी तरह से ठीक हो जाता है। पुरानी खुजली के लिए सोराइनम 1000 या 10,000, हाइड्रोक्साइड जिसमें मोटे पपड़ी के नीचे मवाद ज़्यादा बना रहता है, खुजलाने खून भी निकलता है, उसमें आर्सेनिक अल्वा 200, हाइड्रोक्साइड 1000 या 10,000 या 200 लेने से पूरी तरह से खुजली भी ठीक होने लगती है। सारे रोग का इलाज है, एक दिन खाना 0 कर दे, दूध, चाय, गुड़ खा के, बतासा खा के, बॉइल्ड गुनगुना पानी पीने से बुखार, खांसी, टट्टी, उल्टी, जाड़ा बुखार, सिर दर्द, बदन दर्द, खांसी, प्यास सब ठीक होने लगता है। धन्यवाद दोस्तों, नमस्ते।